तो आज मैं बताने वाला हूँ आपको अपने नाम का रिंगटोन कैसे बना सकते हो। तो बहुत ही सिंपल है यार, मैं पूरा स्टेप आपको बता दूँगा। तो यार यहाँ हर एक वीडियो मिलेगा टेक्नोलॉजी से संबंधित, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर रखो। मैं अच्छी आपको लेटेस्ट न्यू तरीका बताऊँगा। तो यार आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप सभी वीडियो को पूरा देखिए, बीच में स्किप ना करिए, तभी आप सभी को वीडियो समझ आएगा। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल टेक्निकल SG में। तो चलिए यार स्क्रीन पर, और मैं क्रोम ब्राउज़र में जाता हूँ। गूगल में ये लिखना पड़ेगा आप लोगों को। तो हम लोग लिखते हैं कान्हा आपके दोस्त का फ़ोन आया है, ऐसा आप सर्च करिए। और आपको लिखना पड़ेगा ये हो गया, कान्हा आपके दोस्त का फ़ोन आया है, ऐसा हम सर्च करेंगे। और उसको फिर FDMR इसके बाद सर्च कर देना, तो आ जाएगा आपका रिंगटोन। ये देखो मैं सर्च किया हूँ, सबसे पहला नंबर में है ये रिंगटोन। तो इसको मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। डाउनलोड करना बहुत ही सिंपल है, आप लोग डाउनलोड कर इसको रिंगटोन में डाल सकते हो। बहुत ही आसान तरीका, एक नंबर है। तो आइए इसमें जाकर क्लिक करेंगे, उसके बाद ये आएगा डाउनलोड का ऑप्शन। हम लोग सिंपली जाकर इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। ये हो गया प्ले, 3 डॉट में जाकर क्लिक करना, उसके बाद डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, फिर ये डाउनलोड हो जाएगा। तो यार ये बहुत ही सिंपल है, आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो बहुत ही आसान तरीका है ये रिंगटोन बनाने का, आपको कहीं थर्ड पार्टी ऐप का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप सिर्फ क्रोम ब्राउज़र में जाकर सर्च करना और ऑटोमेटिक आपका रिंगटोन बन जाएगा। तो बहुत ही आसान और अच्छा तरीका है। तो फ्रेंड, आप लोग को वीडियो कैसे लगा, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना। चैनल में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि आप लोगों को अगला वीडियो सबसे पहले मिले। तो यार फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। ओके, बाय बाय, टेक केयर।